हेलो दोस्तों, नमस्कार। नरेंद्र टेक्निकल में आपका स्वागत है। ये जियो का एक फ़ोन है। इसमें आज ये बैटरी का कनेक्टर डालेंगे। बैटरी कनेक्टर प्रॉब्लम है, एक खूंटी टूट चुकी है इसकी। ये दो खूंटी हैं, एक खूंटी इसकी टूट चुकी है। ये कनेक्टर डालेंगे इसमें। इस सेट को खोलते हैं। इसके नट पहले से ही खुले हुए थे, दूसरे कोई कस्टमर कन गया हुआ है ये रिपेयरिंग वाले के पास। ये आपने मदरबोर्ड निकाल लिया है, ये टूटी हुई है उसकी। ये दूसरा डालेंगे। सबसे पहले इसका ये वाला उपाड़ लें। फिर इसका ये कीपैड का ये उपाड़ लें। हल्की सी की केमिकल घेर के इस पे इसकी सफाई कर लें। इसको ये साइड में कर लें यहाँ पर, और इसको जचा लें। और ये वाला कनेक्टर इस पे डालेंगे, नया वाला। ये नया कनेक्टर यहाँ पर रख लेते हैं और गर्म ईंट की मशीन चालू करते हैं। गर्म ईंट से इसको उपाड़ते हैं हॉट गन से। हॉट गन से ये अपनी ये उपाड़ लें। ये हटा लें और ये दूसरी वाली यहाँ पर लगा दें। और इस पे हल्की हल्की दाब लगा दें। ये वाला कनेक्टर हटाया इसमें से। ये अपनी सेट हो चुकी है। ये वाला हटा दिया और ये नया लगा दिया। इसमें से एक कनेक्टर हट रहा है, ये तीनों अपने सही हैं। इसको चेक करते हैं हटा के, सही लगा है नहीं लगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसके हल्के हल्के एक बार टांका लगा देते हैं। टांका लगा दिए गए हैं और इसको चेक करते हैं एक बार कीपैड लगा के। इसके कीपैड लगा दिया गया है। बैटरी डाल के इसको चेक करते हैं एक बार। ये अपना खुल चुका है। ये बैटरी कनेक्टर अपना हो चुका है ठीक। इसको अपनी बॉडी में फिट कर देते हैं। फिट कर दी गई है बॉडी में। इसके नट है ही नहीं। और इसको अब चेक करते हैं बैटरी डाल के। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ये अपना फ़ोन चालू हो चुका है। धन्यवाद दोस्तों।